सर ये ना मेरा एक डेल का लैपटॉप है। हाँ। इसके अंदर में ना एक अजीबोगरीब सा प्रॉब्लम आ गया है। इसका एक साइड का स्पीकर जो कि वो चल रहा है हाँ। और दूसरी साइड से स्पीकर में से आवाज ही नहीं आ रही है। ओके, तो ये क्या प्रॉब्लम क्या रहेगा? बोर्ड से इशू है क्या ये? 2 मिनट दीजिए मुझे, मैं अभी चेक करता हूँ कंफर्म कि आपका स्पीकर खराब है या बोर्ड का प्रॉब्लम है। अच्छा, जैसा कि आपने देखा कि एक साइड का स्पीकर चल रहा है, सेकंड स्पीकर नहीं चल रहा है। अगर बोर्ड का इशू होता है, दोनों स्पीकर वर्क नहीं करता है, तो ये आपका स्पीकर प्रॉब्लम है। चेंज कर देंगे तो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा 100%। तो गाइज ये है डेल इंस्पिरियन 5567 का लैपटॉप है। इस लैपटॉप का स्पीकर चेंज करने के लिए बैक साइड के सारे स्क्रू को ओपन करना पड़ेगा। बैक साइड के सारे स्क्रू ओपन करने के बाद हम बेस को कुछ इस तरह से ऊपर कर लेंगे। भाई नजदीक है ना, ये देखो, ये आपका स्पीकर खराब है, ये वाला स्पीकर ओके है, लेकिन आपको दोनों स्पीकर चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, अब सबसे पहले हम बैटरी को निकाल देंगे, फिर नए स्पीकर को लगा देंगे। अरे सर ये देखो ना, इसके फैन में भी काफी ज्यादा मिट्टी। आप इसमें हवा मार देंगे क्या? इसको क्लीन कर लेंगे? ठीक है, चलो 2 मिनट साफ कर देता हूँ। तो भाई साहब तुम्हारा 90% काम हो चुका है। अब बेस को लगाकर फुल पैक कर देंगे। गाइस जब तक आप हमें कमेंट कर बताएं कि आपके लैपटॉप के अंदर में क्या प्रॉब्लम है। भाई ये लो, आपका लैपटॉप फर्स्ट क्लास रेडी हो चुका है, ये चेक कर लो। यहाँ पे आप लोगों ने देखा मेरा दोनों स्पीकर एकदम फटाफट से बन के रेडी हो चुका है। गाइस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, और अगर आपके लैपटॉप में कोई भी प्रॉब्लम है तो मुंबई में आके ऑफिस में विजिट कर सकते हैं, और ज्यादा से ज्यादा शेयर लाइक सब्सक्राइब जरूर से कर दें।